Hello everyone, welcome back to the channel. So this is the fourth Harrier in the family. According to me, Tata should now give one Harrier to me for free. Okay, 4 हो चुकी है. We have the Dark Edition 2021. This is manual and Akash just bought it. So congrats to him. And also पिछली बार आप लोग बोल रहे थे in the automatic one कि बहुत ज़्यादा chrome लगा दिया है. So this one is stock. इसमें कुछ नहीं लगाया हम लोगों ने. So we'll look at the car today and also we'll talk to Akash कि उसने Harrier क्यों ली और बहुत सारी कार्स आती हैं सेगमेंट में एंड अभी तो कुछ नई भी आई हैं तो वो सब क्यों नहीं ली. सो लेट्स स्टार्ट विद द वीडियो. I've been thinking, lately it's just me against the world. Round and round I'm caught up in this swirl, trying to dig and trying to burrow. Pressure turned this stone into a pearl. Lessons that I learned weren't always thorough, sugar-coated like a churl. Now I'm really out here on my own. Now my homies acting like I owe 'em, done extending out my arm. Made a lot of money from my poems. Been around it, now they say I'm on. I can finally say I'm up now, I'm up now. 20,000 on a bus down, I'm on my way, I'm going up now, and I ain't never. Before I show you the car, मेरे पास कुछ क्वेश्चन है आकाश के लिए जो मैं पूछता हूँ. सबसे पहला क्वेश्चन, why Tata Harrier? Why not any other car in this segment like Hector, Creta, Seltos, Jeep Compass? Jeep Compass तो अभी नहीं आई है तो वो सब क्यों नहीं ली? Okay, hello Aman. Hi. Good morning, bro. अरे So, I want to ask you firstly that am I allowed to offend your MG subscribers? हाँ करो, जो करना है करो. जो आंसर है, जो आपका थॉट प्रोसेस है वो बताओ. यार ऐसा है कि पहले तो प्लान मेरा क्रेटा का था. अच्छा. उसके बाद हम लोग पहुंच गए शोरूम तक, बुकिंग अमाउंट तक दे दी थी. बट जब अंदर बैठे ना उसमें तो यार पूरा वाइट अपॉल्सरी, वाइट सब कुछ, यार मज़ा नहीं आया. प्लस क्वालिटी लेवल्स वर वेरी इन्फीरियर टू दिस कार. सो आई थॉट यार लेट्स play a little up-notch game. So I called you, my bro, who gave me a suggestion that you could go for this car. Yeah. So I saw this. It was a very good car. यार MG यार 10 का डब्बा ही लेना था मेरे को. और same goes with Creta and Seltos too. हाँ, क्योंकि आजकल अपन बहुत मीम्स भी देख रहे हैं. So yeah. हाँ यार बिल्कुल सही बात है. Jeep Compass is a very good car. It's my favorite car, but यार pocket friendly नहीं है. 8 लाख ऊपर से ही दे रहे थे मेरे को अपनी जेब से. 8 लाख और एंड दिस वन ऑल्सो हम लोग ने बिना टेस्ट ड्राइव के लिए. वही मतलब एक भी हैरियर अभी तक हम लोग ने टेस्ट ड्राइव लेके नहीं ली. पता नहीं क्या करते रहते हम लोग. एक दूसरे को ही दे देना चाहिए. बट यहाँ वहाँ रहती हैं कार्स. कोई यहाँ है तो जैसे अभी ये दिल्ली से ही होके आया है. सो यहाँ वहाँ रहती है. कोई भी अभी तक हैरियर हम लोगों ने टेस्ट ड्राइव करके नहीं ली. बट बेस्ट पार्ट इज चारों हैरियर्स में से अभी तक किसी को कोई दिक्कत नहीं. दे आर वेरी हैप्पी कि उनने हैरियर ली. दैट इज द बेस्ट पार्ट. सेकंड क्वेश्चन, व्हाई डार्क एडिशन, व्हाई नॉट कैमो एडिशन? बिकॉज अभी तक अपने में कैमो एक भी नहीं है. सो कैमो क्यों नहीं ली? यार डार्क इसके डार्क में स्पेशलिटी ये है कि इट्स ऑल डार्क, नॉट इवन द रिम्स आर डायमंड कट. सो आई लव दैट फील. एंड यार कैमो ग्रीन इज ग्रीन बट नॉट एवर ग्रीन. So it's just a genuine love. Also जैसा भी ये बता रहा है, क्रेटा में थोड़ा वाइट था. सो वाइट को मेंटेन करने में भी दिक्कत होती है. वो भी एक इशू था क्रेटा को नहीं लेने का. सो इसलिए डार्क एडिशन वाज गुड क्योंकि सब कुछ डार्क है तो मेंटेन करने में कोई दिक्कत नहीं. वन मोर क्वेश्चन, हैरियर अभी ली है. सो ये तो पता होगा कि मतलब सफारी आने वाली है. ये तो पक्का से पता था अपन को. हाँ. सफारी क्यों नहीं ली? हाँ. यार मेरी फैमिली में है ही कुल 3 लोग यार. तो सफारी बहुत ज़्यादा स्पेशियस है. प्लस मुझे जो ओनली पर्पस टू गो फॉर 2021 एडिशन वाज एंड नॉट फॉर 2019 एडिशन वाज ये 30 हॉर्स पावर का जो इसमें पुश दिया है यार. हाँ. दैट पावर यार. बट यार स्टिल अगर आप सफारी के लिए जाते भी हो आपको 136 कुछ ऐसा kgs बढ़ जाता है वेट कार का. सो इट्स नॉट, मतलब यार नहीं, मज़ा नहीं आएगी यार वो. या इफ यू डोंट नीड 7 सीटर या फिर 6 सीटर, वो सब आपको नहीं चाहिए. यू वांट अ गुड लुकिंग एसयूवी जिसमें आपको पावर का थोड़ा सा एडवांटेज मिल जाए. बिकॉज सफारी इज अराउंड 137 kgs हेवियर देन दिस कार और पावर फिगर्स सिमिलर हैं. सो यस इट्स ओके. बिकॉज जैसा बता रहा है भाई कि 3 ही लोग हैं तो क्या करते इतनी सारी सीट्स का. वन मोर लास्ट बट नॉट द लीस्ट, लुक ऑल्सो. एंड जीप कंपस में यार मुझे इतनी स्पेस नहीं लगती. आप यू कैन शो इन द बैक, इट्स नॉट दैट स्पेशियस. मेरे कुछ जीप में उतनी स्पेस नहीं है. कुछ नोन्स के पास है मेरे जीप कंपस,
तो मैं बैठा, मुझे एसयूविश फील नहीं आ रहा था उसमें बैठ के। ओके अभी तक इसने 4254 किलोमीटर चला लिया इसको। अभी तक का कैसा एक्सपीरियंस रहा है? बिकॉज इतनी जल्दी लेके, मतलब लेते साथ ही दिल्ली इसने सब कर लिया है। सो कैसा एक्सपीरियंस रहा और अभी तक क्या कमी लग रही है कार में? ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग दिल्ली का प्लान कर रहे थे, मेरी मॉम थी साथ में। यार मेरी मॉम ऐसी है कि शी हेट्स रोड ट्रिप्स। ओके हाँ, तो यार उनको किसी से कन्विंस किया, यार न्यू कार है प्लीज़ चलो चलो। 12 आवर्स की जर्नी थी यहाँ से दिल्ली की। सिंगल टाइम भी उन्होंने नहीं किया, कुछ भी नहीं बोला, एक वर्ड भी नहीं बोला कि यार टायर्डनेस लग रही है या गाड़ी रोको या ऐसा कुछ। वी वर एंजॉइंग द ट्रिप, बहुत अच्छा क्रूज हुआ। सेम गोज विद भोपाल। दिल्ली की तो रोड फिर भी अच्छी है, भोपाल की रोड उतनी अच्छी नहीं है। आपको सागर तक चलो आपको जाना पड़ता है, लेकिन उसका फिर अच्छी हो जाती है दिल्ली की। बट भोपाल की तो और ख़राब ही होती है। बट वहाँ पे भी ऐसे कुछ लगा नहीं मेरे को। भोपाल भी गई गाड़ी, बहुत कंफर्टेबल है, टूरिंग है, अच्छी क्रूजिंग हो जाती है। जैसा क्रूज कंट्रोल भी काफ़ी सही है। अच्छा सो अभी तक वो भी अच्छा लग रहा है। कोई डाउन साइड्स अभी तक? डाउन साइड्स मुझे सिर्फ इसका ये लगता है यार कि जो उसका सॉफ्टवेयर है उसको कंपनी में काफ़ी स्कोप ऑफ इम्प्रूवमेंट है। जो इंफोटेनमेंट सिस्टम एग्जैक्टली यार, बहुत स्लो लगता है मुझे। अब ऑब्वियसली यार आईपैड तो नहीं दे सकते कार में, बट यार आप थोड़ा सा इम्प्रूव करिए क्योंकि ये बहुत लैग करता है यार। मतलब जैसे खड़े होके यूज करना है तो मैं कर लूंगा, मेरे को उतनी दिक्कत नहीं है। बट जैसे कभी चलाते चलाते यूज करना ना बहुत दिक्कत होती है। मैं तो अब देखा, मैं ऐसे यूज करता हूँ इंफोटेनमेंट सिस्टम को ताकि स्टेबिलिटी बनी रहे कार मेरे हाथ में, ताकि वो एकदम ऐसे जहाँ क्लिक करना है वहीं क्लिक हो, नहीं तो और 2-3 जगह दिक्कत हो जाए। बाकी इट्स ऑल गुड एंड कांग्रेचुलेशंस, थैंक यू सो मच ब्रदर। न्यू कार और न्यू कार हैरियर ली, मतलब 4th हैरियर। नाउ लेट्स डू द वॉक अराउंड। सो लेट मी शो यू द कार। इसका ऑन रोड प्राइस जो हम लोग को पड़ा है, इट्स 22,50,000 ऑन रोड इन जबलपुर एंड इट्स द डार्क एडिशन मैनुअल 2021। सामने से स्टार्ट करते हैं। सो हैरियर अपन लोगों ने बहुत बार देख चुकी है एंड ऑल्सो अकॉर्डिंग टू मी टाटा जितनी भी कार्स बना रहा है ना आजकल, दे आर नॉट क्रैश अप्रूव्ड, दे आर एक्सीडेंट अप्रूव्ड। बिकॉज मतलब अब आजकल मैं रोज देखता हूँ, अभी भी हम लोग देख ही रहे थे, इतने मीम्स आते हैं कि टाटा से ये वाली कार भिड़ी और उसकी वाट लग गई है, टाटा को कुछ नहीं हुआ। एंड इट्स फॉर ऑल द कार्स, टियागो, एल्ट्रॉस, हैरियर। सो सेफ्टी इज नो इशू विद दिस कार एंड दे हैव बीन एक्सीडेंट टेस्टेड, नॉट क्रैश टेस्टेड, एक्सीडेंट टेस्टेड। हर एंगल से टेस्ट हो चुकी है, हर गाड़ी के साथ टेस्ट हो चुकी है। आज ही सुबह मैं एक देख रहा था सेल्टॉस और हैरियर वाला। So that's amazing. The DRLs look really good. They also act as indicators. सामने आपको प्रोजेक्टर सेटअप मिल जाता है, हैलोजन फॉग लैम्प्स मिलते हैं एंड द फ्रंट लुक्स गुड। कैमरा एडिशन में वैसे आप फ्रंट पार्किंग सेंसर्स भी ऑप्ट कर सकते हैं, शायद इसमें भी ऑप्ट कर सकते हैं, उसके लिए आपको डीलरशिप में पूछना पड़ेगा। आकाश, ओपन द हुड। First of all, the hood is really heavy. This is the Cryotech 170 PS diesel. प्रोड्यूस करता है 170 PS एंड 350 न्यूटन मीटर टॉर्क, गुड इंसुलेशन। ये इंजन अपन बहुत रेयरली हैवी मैन। सो या ये इंजन अपन बहुत सी कार्स में देखते हैं, लाइक हेक्टर, जीप कंपस एंड टाटा हैरियर। एंड अकॉर्डिंग टू मी फिएट के जितने भी इंजन्स होते हैं ना, दे आर ऑसम, रियली ऑसम। डीजल इंजन्स तो इनके बहुत अच्छे रहते हैं। इनिशियली थोड़ा सा लैग रहता है, बट आगे जाके परफॉर्मेंस बहुत बेटर हो जाती है इनकी। एज सून एज यू पास दैट टर्बो लैग, फिर तो इनकी परफॉर्मेंस बहुत अच्छी रहती है। सो बहुत अच्छा इंजन है, वेरी वेल टेस्टेड एंड इसके बारे में अपन और बात करेंगे चलाते टाइम। द साइड प्रोफाइल लुक्स रियली गुड। एक चीज़ आप मेरे को कमेंट्स में बताइए कि आपको सफारी बेटर लग रही है कि हैरियर। बट एक चीज़ है जो मैं बहुत देखना चाहता हूँ, सफारी में जो 18 इंच अलॉयज आ रहे हैं ना, इसमें 17 इंच है। सो सफारी में जो 18 इंच आ रहे हैं, मैं चाहता हूँ कोई मॉडिफिकेशन करे और वो 18 इंच अलॉयज हैरियर में लगाए। मेरे को बस देखना है कि वो कैसी लगेगी, बिकॉज द 18 इंचेस विल लुक रियली गुड ऑन दिस कार। सो उसके लिए अपन वेट करेंगे। ऑन द टॉप वी हैव द शार्क फिन एंटेना। दिस इज द क्रोम पार्ट, द ओनली क्रोम पार्ट अकॉर्डिंग टू मी ऑन दिस कार, एंड इसमें हैरियर भी लिखा हुआ है। द रियर looks really good according to me. This is the best angle to look at Harrier. So बहुत ही अच्छा लगता है। आपके पास LED tail lights हैं, which also will remind you of Jaguar a little bit. And in the center we have the Harrier logo, rear parking sensors with rear parking camera, and everything is black here. Boot space good. Like this is a very good boot. आप इसमें बहुत सारा सामान रख सकते हैं। And if you don't need 7 seats, according to me, Harrier is a really good option.
दिस विल फुलफिल ऑल योर नीड्स एंड इवन मोर. सो इसके नीचे भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है एंड यहाँ पे आपके पास हुक्स भी हैं. एंड दिस इज़ द सब वूफर फॉर द 9 स्पीकर JBL सिस्टम. सो आपको 4 ट्विटर, 4 स्पीकर्स और एक सब वूफर मिलता है. भी अपन सुन भी लेंगे, बाकी आप लोगों ने तो बहुत बात सुना भी होगा. द रियर सीट इज़ रियली स्पेशियस. आगे वाली सीट एकदम मैंने पीछे कर दी है, तो भी देखिए बहुत अच्छा स्पेस है. एंड वी हैव दिस डार्क अपहोल्स्ट्री ऑल ब्लैक. सो ये एक चीज़ है जो मेरे को लगता है सफारी में भी देना चाहिए था एज एन ऑप्शन, बिकॉज वहाँ पे वाइट अपहोल्स्ट्री, उसका मेरे को नाम एकदम याद नहीं है अभी, बट वो लाइक दैट इज़ द ओनली थिंग जो मेरे को रोकेगी सफारी लेने से. बिकॉज वो वाइट कलर को मेंटेन करना, आप वो जीप कंपस के ओनर्स से पूछिए, इनिशियल ओनर्स से, कितनी दिक्कत होती है. सो दिस ब्लैक अपहोल्स्ट्री इज़ रियली गुड, लेदरेट फिनिश है एंड इसको मेंटेन करने में भी आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी. इन द सेंटर वी हैव अ आर्म रेस्ट विद ट्विन कप होल्डर्स. यहाँ पे नीचे एक चार्जिंग पोर्ट है, वहाँ पे थोड़ी सी स्पेस है, मैगजीन होल्डर्स, फुल पैनोरामिक सनरूफ. दिस इज़ द ड्राइवर डोर. ये मॉडिफिकेशन किया है आकाश ने. सो ये करोल बाग से किया है फॉर 2500 रुपीज़ एंड ये डायरेक्टली इस पर लग जाता है एंड फिर जैसे जैसे आप विंडो ऑपरेट करेंगे उसके हिसाब से चलता है. रियली गुड मॉडिफिकेशन, बिकॉज आजकल अपन फिल्म्स नहीं लगा सकते हैं. ORVM कंट्रोल्स, विंडो कंट्रोल्स, डोर पॉकेट्स आर बिग. आगे भी और पीछे भी बॉटल रखने में आपको कभी भी कोई दिक्कत नहीं होगी. वी हैव 6-way पावर एडजस्टेबल ड्राइवर सीट एंड को ड्राइवर सीट इज मैनुअली एडजस्टेबल. यहाँ पे आपका पुश बटन स्टार्ट स्टॉप है. द स्टीयरिंग लुक्स गुड, बट अगर आपने मेरे पुराने वीडियोस देखे हैं, मेरे को हैरियर की स्टीयरिंग का डिज़ाइन उतना ज़्यादा पसंद नहीं आता है. एंड अकॉर्डिंग टू मी जो स्टीयरिंग टाटा नेक्सॉन में और अल्ट्रॉज में देता है ना, वो मेरे को बहुत अच्छे लगते हैं. दे आर स्लिम एंड दे लुक रियली फ्यूचरिस्टिक ऑल्सो. थोड़ा सा पुराना सा दिखता है. सो डू टेल मी इन द कमेंट्स आपको ये अच्छा लगता है कि नहीं. बाकी अपना डिजिटल एंड ये एनालॉग स्पीडोमीटर है. दिस इज़ द डिजिटल पार्ट जिसमें आपको बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिल जाती है एंड इट्स रियली लोडेड. टॉप ऑफ द डैश इज सॉफ्ट टच. दिस इज़ वेयर आई डोंट लाइक हैरियर, बिकॉज ये सिस्टम इतना स्लो है. जब आप चलाते रहते हैं ना कार, आप इसको यूज़ अगर करना चाहेंगे आपको गुस्सा आ जाएगी. इट्स दैट स्लो. सो इसमें एंड्रॉयड ऑटो, एप्पल कारप्ले तो है एंड ऑडियो साउंड्स रियली गुड, बट इसका इंटरफेस, टच रिस्पॉन्स, वो सब बहुत स्लो है. सो दिस इज़ वन एरिया जहाँ पे मेरे को लगता है टाटा को एकदम लग के काम करना चाहिए एंड दे शुड इम्प्रूव इट. बिकॉज अब तो कंपस में भी बहुत बेटर हो गया है. सेल्टॉस क्रेटा में तो ऑलरेडी बहुत बेटर था. हेक्टर से मैं कंपेयर नहीं करूँगा, हेक्टर का भी ठीक है, मतलब अभी और इम्प्रूव हुआ है, बट इट्स नॉट एट द सेम लेवल जहाँ पे सेल्टॉस और क्रेटा का है. सो इसको भी इम्प्रूव करना चाहिए. यहाँ पे आपके ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल्स, ये अपना चेंज कर दिया गया था पहले ही. सो ये अब पोर्ट्स को आगे ले लिया गया है. जैसे ही 170 PS आया था तो ये वहाँ पे चेंजेस कर दिए गए थे. यहाँ पे अपना फ़ोन रख सकते हैं. दिस इज़ फॉर ट्रैक्शन कंट्रोल, हिल डिसेंट कंट्रोल. दीज आर योर मोड्स. सो मोड्स मैं आपको यहाँ दिखाता हूँ. So right now we are in wet mode, we have rough mode and we also have a normal mode. So यहाँ पे आपके 3 मोड्स मिल जाते हैं एंड यहाँ पे आपको इको मोड, नॉर्मल मोड और स्पोर्ट्स मोड भी मिलता है. सो परफॉर्मेंस इसमें बहुत ज़्यादा वेरी होती है एंड यू कैन रियली फील द पंच इन स्पोर्ट्स मोड. 6-speed मैनुअल ट्रांसमिशन. यू कैन ऑल्सो गो फॉर 6-speed ऑटोमेटिक टॉर्क कन्वर्टर. बहुत ही अच्छा गेयर बॉक्स है, मैंने उसको यूज़ किया है. Really good one. So all the gearboxes in Harrier are good. This is the aircraft style handbrake. This is the armrest जिसके अंदर आपको चार्जिंग पोर्ट्स भी मिल जाते हैं एंड कूल्ड भी है. सो इसके अंदर आप अगर कुछ बेवरेज रखेंगे इट विल बी कूल्ड. ग्लव बॉक्स इज़ गुड इनफ. यहाँ पे आप अच्छा खासा सामान रख सकते हैं. ऑटो डिमिंग, IRVM मिल जाता है एंड दिस साइड वी हैव नथिंग, बट दिस साइड वी हैव अ मिरर एंड अ लाइट. सो That's good. We have full panoramic sunroof. इसकी opening area बहुत अच्छा है. Let me open it for you. So just look at it. The opening area is so good. ये मतलब मेरे को लगता है कि बहुत सारी कार्स जो इस सेगमेंट में आती हैं, वन ऑफ द बेस्ट है. सो यहाँ से अगर जैसे किसी को निकलने का शौक है, बाहर खड़े होने का, ही कैन ईजिली डू इट एंड इट्स गुड. सेफ्टी का मैंने जैसे आपको स्टार्टिंग में ही बताया,
क्रैश टेस्टेड नहीं, एक्सीडेंट टेस्टेड है ये कार. सो आपको 6 एयरबैग्स मिलते हैं, ABS विद EBD, ब्रेक प्रीफिल, डिस्क वाइपिंग, आपके पास इलेक्ट्रॉनिक स्टेबिलिटी कंट्रोल है, कॉर्नर स्टेबिलिटी कंट्रोल है, वी हैव द मोड. सो सेफ्टी इज नो इशू विद दिस कार and Tata is doing really good on that front. And now let's listen to the audio from 9-speaker JBL system. So this system sounds absolutely amazing. According to me, अगर आप डोज में डैम्पिंग करा लेना तब आपको ये स्पीकर्स का असली आउटपुट समझ में आएगा. बिकॉज मेरे को ऐसा लगता है कि ये डोज ना इसके स्पीकर के आउटपुट को कॉम्प्लीमेंट नहीं कर पाते. द आउटपुट इज सो गुड. सो अगर कोई डैम्पिंग वैम्पिंग करवाया मेरे को ज़रूर बताओ कि कैसा आउटपुट अभी आपको मिल रहा है. नाउ लेट्स डू वन थिंग, लेट्स ड्राइव दिस कार. सो लेट्स गो, लेट्स फर्स्ट चेक द हॉर्न. Horn is good. The steering is tilt and telescopic adjustable. Rear parking camera. So आपको adaptive guidelines मिलती है and the resolution is okay, not the best. Now let's put it on sports mode. We are not doing any launch today because new car है and आकाश भी बाजू में बैठा हुआ है, but we will give it some throttle. So just check the pull. First gear में according to me Harrier उतना अच्छा pull नहीं देती है, but from second gear this thing pulls like a maniac. And in sports mode it becomes really punchy, really energetic. Compared to eco mode आपको बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा. इको मोड में जैसा मैं आपको दिखाऊं, देखिए पावर एकदम लिनियर हो जाती है, बट एज सून एज यू पुट इट ऑन स्पोर्ट्स मोड द इंजन बिकम्स रियली एनर्जेटिक एंड दैट इज द डिफरेंस बिटवीन द मोड्स. सिटी मोड में आपको एक न्यूट्रल परफॉर्मेंस मिलती है. आज रोड बन रही है डोमना में, विच इज अ गुड थिंग कंसिडरिंग मैं अपने ज्यादातर वीडियोस यहीं बनाता हूं. So road अच्छी आएगी. In terms of driving dynamics, Harrier impresses me a lot because of the D8 platform, the Omega architecture and also जो suspension की tuning है, जो steering की tuning है, it delights a driver. That's for sure. Because corners के around इतनी planted, इतनी stable रहती है. Body roll आपको as such feel नहीं होता अंदर. Compared to a sedan, body roll है, but ऐसा कुछ फील नहीं होता है. कॉर्नर्स में आप इसको अग्रेसिवली टर्न कर सकते हैं एंड इट बिहेव्स रियली नाइसली. ऑल्सो द स्टेयरिंग से आपको बहुत अच्छा फीडबैक मिलता है एंड इट ऑल्सो वेज अप रियली नाइसली. इससे जैसे अगर आप सिटी में चला रहे हैं सो इट विल बी लाइट, आपको कार को मनूवर करने में कोई दिक्कत नहीं होगी. बट ऑन द हाईवे इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ अश्योरेंस एंड अराउंड कॉर्नर्स ऑल्सो. जस्ट लुक एट दिस. So it gives you a very good connection and that is what I like about it. Suspension comfortable भी है and कार को stable भी रखता है. Around corners कोई आपको wobbliness भी feel नहीं होती है. So in terms of driving dynamics, I just love Harrier and I love driving it. ये एक एरिया है जहाँ पे मेरे को लगता है टाटा को इम्प्रूव करना चाहिए, बट अदर देन दैट मेरे को कहीं पे भी ऐसा कोई दिक्कत नहीं लगती है Harrier के साथ. फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव अ प्रॉपर SUV फील. सो आप जब इसको चलाएंगे ना आपको वो फीलिंग आती है SUV वाली. दिस कार अकॉर्डिंग टू मी रियली ब्रिजेस द गैप बिटवीन Endeavour एंड स्मॉलर कार्स लाइक Creta, Seltos. इट परफेक्टली ब्रिजेस इट. सो यहाँ पे ना आपको वो थोड़ा सा मतलब वो पंची इंजन मिल जाता है, डीजल इंजन, आपको परफॉर्मेंस मिल जाती है, SUV फील मिल जाता है. सो दैट्स अमेजिंग. बाकी ये वाली फीलिंग आपको Seltos, Creta में नहीं आती है फॉर श्योर. हेक्टर में भी नहीं आती होती एंड दैट इज वाई आई सेड कि ये परफेक्टली ब्रिज करता है द गैप बिटवीन Endeavour, Fortuner एंड कार्स लाइक Seltos एंड Creta. सो उसके बीच में अगर आपको कुछ चाहिए लाइक नॉट रियली बिग बट इट शुड हैव दैट प्रॉपर SUV फील, दिस इज द वन फॉर यू. नाउ वी आर गोइंग इनसाइड द एयरपोर्ट एंड ऑल्सो
इन टर्म्स ऑफ NVH लेवल्स कंपेयर टू 140 PS बहुत इंप्रूव हो गए यार NVH लेवल्स। ना ही अब आपको ज्यादा रोड का नॉइज आता है, इंजन का नॉइज आता है व्हेन यू रेव इट, बट व्हेन यू आर जस्ट क्रूजिंग इंजन का भी एज सच कोई नॉइज नहीं है। एंड NVH लेवल्स आर गुड। 140 PS में तो दिक्कत थी बिकॉज बहुत रोड का नॉइज आता था, बट अब उतना नहीं आता है। वेलकम टू जबलपुर एयरपोर्ट। अब बात करते हैं इसके गियर बॉक्स के बारे में। सो बोथ द ऑटोमेटिक एंड द मैनुअल आर रियली गुड। क्लच लाइट है एंड वो एक चीज है जो मेरे को अच्छी लगती है कंपेयर टू जीप कंपस। जीप कंपस पुरानी वाली में बहुत हैवी था क्लच, सो वो यहाँ पे आपको दिक्कत फील नहीं होगी एंड यू कैन इजीली चेंज गियर्स। और ऑटोमेटिक तो बहुत ही अच्छा है। ऑटोमेटिक इज अ टॉर्क कन्वर्टर, तो उसमें तो बहुत ही मजा आता है। इन टर्म्स ऑफ ऑफ रोडिंग ऑल्सो दिस इज अ फार बेटर प्रोडक्ट कंपेयर टू क्रेटा, सेल्टॉस, हेक्टर। लाइक जीप कंपस से मैं नहीं करूंगा, जीप कंपस इज अ रियली गुड प्रोडक्ट, बट उसके लिए आपको एक प्रीमियम भी देना पड़ता है जो यहाँ पे आपको नहीं देना पड़ता। सो ऑफ रोडिंग वाइज ऑल्सो दिस इज अ वेरी केपेबल SUV, नॉट लाइक फॉर्च्यूनर एंड इंडिवर बट वेरी केपेबल इन इट्स सेगमेंट। एंड वो एक और चीज है जो इसकी SUV कैरेक्टर को और इन्हांस करता है एंड यू जस्ट लव इट। सो यहाँ पे थोड़ा सा कच्चा रास्ता है, बट जस्ट लुक एट इट हाउ इजिली इट्स मैनेजिंग ऑल ऑफ इट। एंड ऑल्सो मेरे को कोई ऐसा कोई दिक्कत नहीं हो रही है इसको चलाने में। आगे विजिबिलिटी अच्छी है, बट यहाँ पे थोड़ा सा ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट होता है और पीछे भी थोड़ा सा ग्लास एरिया कम है, तो पीछे देखने में थोड़ी सी दिक्कत होती है। वी ऑल्सो हैव मोड्स हियर। सो अगर रफ मोड डालना है आपको या फिर वेट मोड डालना है तो आप उसको भी डाल सकते हैं। सो दिस इज द वेट मोड एंड दिस वन इज रफ मोड। सो लेट्स गो। सो दिस इज द न्यू रनवे जो जबलपुर एयरपोर्ट में बन रहा है। इसकी वजह से कनेक्टिविटी और ज़्यादा फ्लाइट्स आने में आसानी रहेगी एंड उसी की वजह से अगर जैसे मेरे को कभी बाहर जाना है सो मेरे लिए भी ईजी हो जाएगा, जबलपुर वालों के लिए भी ईजी हो जाएगा, बिकॉज अभी यहाँ से ज़्यादा फ्लाइट्स हैं नहीं। तो ईजिली वी कैन टेक दिस थिंग। अभी तक एक भी बार नीचे टकराई भी नहीं है, कंसिडरिंग बड़े बड़े बोल्डर्स पड़े हुए हैं यहाँ पे। सो यहाँ से दिस इज वन स्टीप क्लाइंब। देखते हैं कितनी आराम से चढ़ती है। वेरी लाइट थ्रॉटल, वेरी लाइट। एक भी बार व्हील स्पिन तक नहीं हुआ एंड द ट्रैक्शन वाज बैड, मतलब पूरी मिट्टी ही पड़ी हुई है यहाँ पे। सो रियली गुड मैन, द रफ मोड इज डूइंग अ वेरी गुड जॉब। एंड दिस इज द रनवे। बाकी आपने KTM वाले वीडियो में भी देखा होगा रनवे को। दिस इज नॉट द फर्स्ट टाइम कि मैं आपको ये दिखा रहा हूं। So there you go, that's the runway. So yeah, thanks for watching guys. I hope you all like this video. इसको like कर देना, subscribe करना, bell icon दबा देना and comment down below what are your thoughts about the 4th Harrier in the family. Tata should send me one Harrier for free. एक मेरे को भेज दो। बाकी congrats, new car and see you on next video. Bye.